إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر۔ پچھلے جمعے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ کے زمانے کے غیر مسلموں کے تاثرات اور ان کے افکار و خیالات کا ذکر میں نے آپ کے سامنے کیا تھا، اسی سلسلے میں آج بھی کچھ باتیں آپ کے سامنے عرض کرنی ہیں۔ سیرت کا مطالعہ کرنے والے یہ جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اسلام کی دعوت کا اعلان فرمایا تو آپ کی شدت کے ساتھ مخالفت ہوئی، اور جو لوگ آپ پر ایمان لائے ان کو بھی ستایا گیا، ان پر مظالم اٹھائے گئے، اور 5 سال کا عرصہ اسی طرح لوگوں کا گزرا کہ بے پناہ ظلم و زیادتی اور تشدد اور لوگوں کے ساتھ ناروا واقعات پیش آتے رہے، لیکن ایک شخص بھی اسلام سے واپس نہیں ہوا۔ نبوت کے 5ویں سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے فرمایا کہ تم میں سے کچھ لوگ ہجرت کر جائیں، اور ہجرت کے لیے بہتر ہے کہ تم حبشہ کی طرف چلے جاؤ، جسے آج کے زمانے میں ایتھوپیا کہتے ہیں، اس کا پرانا نام حبشہ ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کی روشنی میں صحابہ اکرام کی ایک جماعت حبشہ کی طرف ہجرت کر گئی۔ حبشہ کی طرف ہجرت کرنے والوں میں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی اہلیہ محترمہ رقیہ بنت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور اسی طرح حضرت زبیر بن عوام، مصعب بن عمیر، عبد الرحمن بن عوف، ابو سلمہ بن عبد الاسد، اور عثمان بن مضعون، عامر بن ربیعہ، ابو صبرہ بن ابی رحم، اور سہیل بن بیدہ، یہ اور دیگر صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین حبشہ کی طرف سفر کر گئے۔ مشرکین مکہ کو جب یہ معلوم ہوا کہ ان میں سے کچھ لوگ مکہ چھوڑ کر جا رہے ہیں تو انہوں نے پیچھا کیا، اور چونکہ ریتیلی زمین تھی اور ریگستانی علاقہ ہے تو سواریوں کے اور لوگوں کے چلنے کے نشانات کو دیکھتے ہوئے لوگوں نے ان کا پیچھا کیا، لیکن مکہ مکرمہ اور حبشہ کے درمیان کا جو راستہ ہے اس میں سمندر بیچ میں آتا ہے، یہ لوگ کشتیوں میں سوار ہو کر اور حبشہ کی طرف رخصت ہو گئے۔ مشرکین مکہ سمندر پر آ کر رک گئے، اس کے بعد ان لوگوں نے جا کر حبشہ میں سکونت اختیار کی اور امن و امان کے ساتھ رہے۔ ایک خبر یہ پہنچی کہ مکے کے حالات اب
बेहतर हैं, पहले जैसे हालात अब नहीं हैं, हालात बदल गए हैं। तो इन मुहाजिरीन हबशा ने मक्का मुकर्रमा वापसी का इरादा किया और ये लोग वापस फिर मक्के आ गए। लेकिन मक्का मुकर्रमा पहुंचने के बाद मालूम हुआ कि मजालिम का वो सिलसिला बराबर जारी है, बल्कि उनमें शिद्दत हो गई है, बढ़ोतरी हो गई है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर इन लोगों से कहा कि तुम्हें हबशा की तरफ हिजरत करनी चाहिए। और ये हजरात और कुछ और सहाबे कराम हबशा की तरफ दोबारा हिजरत करके गए। उनमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा के बेटे हजरत जाफ़र बिन अबी तालिब रदियल्लाहु ताला अन्हु, जो हजरत अली के छोटे भाई थे, उनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़त दिया हबशा के बादशाह के नाम, जिसका नाम था असहमा नजाशी। उसके नाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़त लिखा और हजरत जाफ़र बिन अबी तालिब को वो ख़त देकर भेजा, जिसमें लिखा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मिन मुहम्मदिन इला मिन मुहम्मदिन रसूलिल्लाह इला नजाशी अल असहम मलिक अल हबशा सलामुन अला मन तबअ अल हुदा अम्मा बाद फइन्नी अहमदुक इलैक अल्लाह अल मलिक अल कुद्दूस अल मुहैमिन व अशहदु अन्न ईसा इब्न मरियम रूहुल्लाह व कलिमतुहु अल्काहा इला मरियम अल बतूल अल तय्यिबा अल हसीना فحملت بعيسى فخلقه من روحه ونفخه كما خلق آدم بيده ونفخه وإني أدعوك إلى الله وحده لا شريك له والموالاة على طاعته وأن تتبعني وتؤمن بي وبالذي جاءني فإني رسول الله وقد بعثت إليكم ابن عمي جعفرًا ومن معه نفر من المسلمين فإذا جاءوك فأقرهم ودعت تجبرا فإني أدعوك وجنودك إلى الله وقد بلغت ونصحت فاقبلوا نصيحتي والسلام على من اتبع الهدى। یہ خط کی عبارت ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے हबशा के बादशाह नजाशी को भेजा था। इसका तर्जुमा है अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। अल्लाह के रसूल मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से सलामती हो, उस पर की जानिब से हबशा के बादशाह नजाशी की तरफ सलामती हो उस पर जो हिदायत की पैरवी करता है। बिलाशुबा मैं तुम्हें मुखातब करते हुए अल्लाह की तारीफ़ करता हूँ जो कादिर मुतलक बादशाह निहायत पाक अमन व अमान देने वाला और निगहबान है। मैं गवाही देता हूँ कि ईसा इब्न मरियम अल्लाह की रूह और उसका वो कलिमा है जो उसने कुंवारी पाकीज़ा और पाक दामन मरियम की तरफ इल्का किया था और उन्हें ईसा का हमल ठहर गया। अल्लाह ने उनमें अपनी तरफ से रूह फूंक दी, उन्हें पैदा फरमाया जिस तरह अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को अपने हाथ से पैदा फरमाया था और उनमें अपनी रूह डाल दी थी। बिलाशुबा मैं तुम्हें अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ जो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं, और तुम्हें उसी की इताअत की बुनियाद पर दोस्ती की दावत देता हूँ। मैं तुम्हें दावत देता हूँ कि मेरी पैरवी करो, जो कुछ मैं लेकर आया हूँ उस पर ईमान लाओ। बिलाशुबा मैं अल्लाह का रसूल हूँ, मैंने अपने चचा के बेटे जाफ़र और उनके साथ मुसलमानों की एक जमात तुम्हारी तरफ रवाना की है। जब वो तुम्हारे पास पहुँच जाएँ तो उन्हें अपने पास ठहराना और तकब्बुर छोड़ दो। बिलाशुबा मैं तुम्हें और तुम्हारे लश्कर को अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ। मैंने तुम्हें तबलीग व नसीहत कर दी है, मेरी नसीहत कबूल करो, सलामती हो उस पर जो हिदायत की पैरवी करता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये ख़त नजाशी मलिक हबशा के पास पहुंचा। ये मजहबन ईसाई था और बहुत पढ़ा लिखा इंसान था और नहायत समझदार था। उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये ख़त अपने पास रखा और ये उसे मालूम था कि मक्के से एक बड़ा काफ़िला हमारे मुल्क में क़याम करने के लिए आया है।
तो लोगों को ठहराया गया और अमन व अमान के साथ लोगों ने वहाँ सुकूनत इख्तियार की। इधर मक्के में बहुत ज़्यादा हलचल हुई, मुशरिकीन परेशान थे कि क्या किया जाए। चमड़े का कारोबार हबशा से करते थे, मक्के से चमड़ा हबशा जाता था, तो मक्के के लोगों ने प्लानिंग की कि हमें अपनी जानिब से कुछ नुमाइंदों को भेजना चाहिए और वहाँ जाकर मलिक हबशा नजाशी से बात करनी चाहिए और ये कहना चाहिए कि ये फसादी लोग तुम्हारे मुल्क में आकर आबाद हो गए हैं, इन्हें यहाँ से निकालो। यहाँ जो बात समझने की है वो ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों के मुखालिफीन जो शिद्दत के साथ मुखालिफत कर रहे थे, उनकी मुखालिफत थी दीन के हवाले से कि ये हमें हमारे बाप दादा के दीन से हटाना चाहते हैं, ये हमें एक अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाते हैं जो हमारे लिए बहुत अजीब सी बात है। किसी ने भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार पर, आपके अखलाक पर, आपके कैरेक्टर पर उंगली नहीं उठाई। एक भी मुखालिफ ऐसा नहीं था उस दौर में कि जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कैरेक्टर पर उंगली उठाई हो, आपके किरदार पर उंगली उठाई। आपके किरदार के बारे में हर एक आदमी ये कहता था कि आप नहायत पाक दामन हैं, आप पाकीज़ा इंसान हैं, आप बाखलाक हैं, आप अमानतदार हैं। ये तारीफ़ें भी करते थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत की मुखालफत भी करते थे। वो वाक़ आपने सुना होगा जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोहे सफ़ा पर खड़े होकर ऐलान किया था और पहली दावत दी या सबाहा कहकर ऐलान किया, लोग जमा हो गए, सारे लोग पहाड़ी के नीचे हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा पर खड़े हैं। आपने फरमाया इन लोगों से, अहले मक्का से, कि अगर मैं तुमसे ये कहूँ कि पहाड़ी के पीछे एक लश्कर खड़ा हुआ है जो अनकरीब तुम पर हमला करने वाला है, तो क्या तुम मेरी बात मान लोगे? सब लोगों ने कहा कि हाँ, आप सच्चे हैं, आपने कभी झूठ नहीं बोला है, आप अगर ये कहेंगे तो हम मान लेंगे। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे कबूल कराया था। उसके बाद ऐलान किया, या अय्युहन्नास कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, ऐ लोगो, अल्लाह ताला को एक मान लो और उसी की इबादत करो, तुम कामयाब हो जाओ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार पर, आपके कैरेक्टर पर, आपकी अखलाकियात पर किसी ने उंगली नहीं उठाई। तो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ऐसी ज़ात है कि मुखालिफीन भी आपका एहतराम करते थे और आपके अखलाक व किरदार की और आपकी अमानत व सदाकत की तारीफ़ किया करते थे। तो मक्के के लोगों ने दो लोगों पर मुश्तमिल वफ्द हबशा भेजा, अब्दुल्ला बिन अबी रबिया और अम्र बिन आस। ये दो लोग हबशा की तरफ गए और साथ में अपने बहुत सारे तोहफे तहायफ लेकर गए, बेहतरीन चमड़ा लेकर गए। हबशा पहुंचने के बाद मक्के वालों ने, इन दोनों आदमियों ने, अब्दुल्ला बिन अबी रबिया और अम्र बिन आस, वहाँ के उलमा से मुलाकात की और वो उलमा जो चोटी के थे, जो नजाशी के दरबार में बाकायदा बैठते थे, उनको जाकर तोहफे तहायफ दिए और उनसे मुलाकात की और कहा कि हम आपकी खिदमत में ये बात लेकर आए हैं कि हमारे मुल्क से कुछ लोग दीन से मुनहरिफ हो गए हैं और वो वहाँ से भागकर आपके मुल्क में आ गए हैं, वो हमारा दीन छोड़ चुके हैं और आपका दीन भी कबूल नहीं किया है उन्होंने, इसलिए हम चाहते हैं कि कल हम नजाशी के दरबार में हाजिर होंगे, आप लोग हमारी मदद करें और हमारी सिफारिश करें इन लोगों को अपने मुल्क से निकालने के लिए। बहरहाल ये लोग अगले दिन नजाशी के दरबार में पहुँचे और वहाँ जाकर कहा कि हमारे यहाँ के कुछ नौजवान, कुछ लोग हमारे दीन से फिर गए हैं, हमारे दीन से मुनहरिफ हो गए हैं और उन्होंने आपका दीन भी कबूल नहीं किया, इसलिए हम चाहते हैं कि आप उन्हें हमारे हवाले कर दें। नजाशी होशियार था, समझदार बादशाह था और ये बाद में मुसलमान हुआ है और इसी का जनाजा गायबाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ा था
जिसका जिक्र सही अहादीस में मौजूद है। तो नजाशी ने कहा कि वो लोग यहीं हमारे मुल्क में, हम उनको बुलाते हैं। नजाशी ने मुसलमानों को बुलाया और उनसे मालूम किया कि तुम लोगों ने कौन सा दीन इख्तियार कर लिया है, तुम्हारी दावत क्या है, तुम्हारा पैगाम क्या है, तुम्हारे नबी क्या कहते हैं। तो मुसलमानों ने हजरत जाफ़र बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अपना नुमाइंदा बनाया। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा के बेटे थे। हजरत जाफ़र का ख़िताब बड़ा मशहूर ख़िताब है, सीरत की किताबों में, तकरीबन तमाम किताबों में मौजूद है। और मारकतुल आरा ख़िताब है जो नजाशी के दरबार में उन्होंने किया था। हजरत जाफ़र ने फरमाया, अय्युहल मलिक कुन्ना कौमन अहला जाहिलिया नअबुदुल असनाम व नअकुलुल मैता व यातिल फवाहिश व नक़्तउल अरहाम व नुसिया अल जवार यअकुलुल क़वी मिन्नद ज़ईफ फकुन्ना अला ज़ालिका हत्ता बअथल्लाहु इलैना रसूलन मिन्ना नअरिफ नसबहु व सिदक़हु व अमानतहु वआफ़ाफ़हु फदआना इलल्लाह लिनुवहिदहु व नअबुदहु व नखला मा कुन्ना नअबुदु व नहनु व आबाउना मिन दूनिह मिनल हिजारति वल औसान व अमरना बिसिदक़िल हदीस व अदाइल अमाना व सिलतिर रहीम व हुस्निल जिवार व कफ़ वल कफ़ी अनिल महारिम व दिमा व नहाना अनिल फवाहिश व कौल ज़ूर व अकल माल यतीम व कज़फिल मुहसिना व अमरना अन नअबुदल्लाह वहदहु ला शरीक लह व अमरना बिस्सलाति वज़्ज़का वस्सियाम। क़ाल फ़अद्दद अलैहि उमूर अल-इस्लाम फ़सद्दक़नाहु व आमन्ना बिही व तबअनाहु अला मा जाअ बिही फ़अब्दुना अल्लाहु वहदह। हजरत जाफ़र का ये ख़िताब बड़ा ज़बरदस्त है। फरमाते हैं कि ए बादशाह, ए मलिक, हम लोग जाहिलियत के में मुब्तला थे, हम बुतों की इबादत करते थे, मुर्दार खाते थे, बदकारियां करते थे, क़ता रहमी करते थे, पड़ोसियों से बुरा सलूक करते थे, हम में से ताकतवर कमज़ोर को खा जाता था। हम उसी हालत में थे कि अल्लाह ने हम में से एक रसूल को हमारी तरफ मबूस फरमाया। हम उनके आली नसब, सच्चाई, अमानतदारी और पाकदानी से खूब वाकिफ़ हैं। उन्होंने हमें अल्लाह की तरफ बुलाया कि हम अल्लाह को एक माने, उसकी इबादत करें और उन्हें बुतों की इबादत को छोड़ दें। हमारे बाप दादा अल्लाह के सिवा जिन बुतों की इबादत करते थे, हम उनको छोड़ दें। अल्लाह के रसूल ने हमें सच्ची बात करने, सच बोलने, अमानतदारी इख्तियार करने, सिला रहमी करने, पड़ोसियों से अच्छा सलूक करने, हराम कामों से परहेज़ करने, खूरेजी से गुरेज करने का हुक्म दिया, बेहयाई के काम करने, झूठ बोलने, यतीम का माल खाने और पाक दामन औरतों पर तोहमत लगाने से मना किया। आपने हमें हुक्म दिया कि हम सिर्फ़ एक अल्लाह ही की इबादत करें और उसके साथ किसी को शरीक न ठहराएं। आपने हमें नमाज पढ़ने, ज़कात देने और रोज़ा रखने का हुक्म दिया। इस मौके पर हजरत जाफ़र ने इस्लाम के महासिन गिनवाए। फिर नजाशी से कहा, हमने अल्लाह के रसूल की तस्दीक की है, उन पर ईमान लाए हैं और जो कुछ वो लेकर आए हमने उस पर उनकी इताअत की है। हमने एक अल्लाह की इबादत की और उसके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराया। जिस चीज़ को अल्लाह ने हम पर हराम कर दिया, हमने उसे हराम जाना, और जिसको हमारे लिए हलाल कर दिया, हमने उसको हलाल माना। हमारे इस तर्ज़ अमल के नतीजे में हमारी कौम ने हम पर जुल्म किया, हमें सख्त सज़ाएँ दी और हमारे बारे में, हमारे दीन के बारे में हमें सख्त आजमाइश में डाल दिया, ताकि वो हमें अल्लाह की इबादत से रोक दें और दोबारा बुतों की इबादत करने पर लगा दें। हम नापाक चीज़ों से
जिन्हें हलाल समझते थे उनको दोबारा हलाल समझने लगें। जब उन्होंने हमें मजबूर किया, हम पर जुल्म किया, हमें मशक्क़त में डाला और हमारे और दीन के दरमियान हायल हो गए, तो हम ए मलिक, ए बादशाह, हम आपके इलाके में, आपके मुल्क में आ गए। हमने दूसरों पर आपको तरजीह दी, आपकी अमान में रहना पसंद किया और ये उम्मीद रखी कि आपके यहाँ हम पर जुल्म नहीं किया जाएगा। ये खिताब था हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब का नजाशी के दरबार में। सीरत निगारों ने लिखा है कि इस खिताब को सुनकर नजाशी हैरान रह गया और उसने फिर इन लोगों से ये सवाल किया, और जो लोग मक्के के लोग ये आए थे, इन लोगों ने भी, और हज़रत जाफ़र ने इस खिताब के बाद सूरह मरियम की इब्तदाई आयात की तिलावत की। सूरह मरियम आप हजरात भी पढ़ें, बहुत से उमूर उसमें आपको मालूम होंगे, अब बहुत सी नसीहत आमेज़ बातें आपको मिलेंगी, मुताला करना चाहिए, पढ़ना चाहिए। सूरह मरियम की इब्तदाई आयात सुनने के बाद नजाशी इतना रोया कि उसकी दाढ़ी भीग गई, और जितने उलमाए नसारा वहाँ मौजूद थे उसकी मजलिस में, सब रोने लगे। अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा और उनकी वालिदा के ताल्लुक़ से जो वाक़यात बयान किए हैं, जो हकायक बयान किए हैं, वो सुनने के बाद इनकी आँखों से आंसू जारी हो गए। उसके बाद नजाशी कहता है, इन्ना हादा वल्लाह वल्लज़ी जा बिही मूसा लियख़रुज मिन मिश्कातिन वाहिदा। दलाइलुन नबुव्वा लिलबैहक़ी में ये कलिमात इमाम बैहक़ी ने नजाशी के हवाले से नकल किए। कहता है कि अल्लाह की कसम, बिला शुबा ये कलाम और जो कुछ मूसा लेकर आए थे एक ही ताक से निकले हैं, एक ही जगह से आए हैं, और बाद रिवायात में यहाँ मूसा अलैहिस्सलाम की जगह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़िक्र है। हज़रत जाफ़र ने कहा, उनका ये कलाम सुनने के बाद नजाशी ने कहा इन अहले मक्का से कि मैं इन्हें आपके हवाले नहीं कर सकता, तुम लोग यहाँ से चले जाओ और तुम्हारी किसी भी साजिश का मैं शिकार नहीं हूँगा और तुम्हारी कोई चाल में चलने नहीं दूँगा, तुम यहाँ से चले जाओ, वापस हो जाओ। अब ये दोनों आदमी बड़ी मायूसी के आलम में वापस हुए दरबार से और उस मकाम पर जाकर रुके जहाँ पर ये ठहरे हुए थे। आपस में मशवरा हुआ कि अब क्या होना चाहिए, तो अमर बिन आस ने कहा कि कल मैं फिर जाऊंगा दरबार में और एक ऐसी बात कहूंगा कि जिसका इनके पास कोई जवाब नहीं होगा और उसके नतीजे में इनको यहाँ से निकाला जाएगा। अब्दुल्ला बिन अबी रबिया ने कहा कि रहने दो भाई, तुम्हारी कोई चाल कामयाब नहीं होगी, मज़ीद हमारी ज़िल्लत व ख्वारी होगी, रहने दो इसको। लेकिन अमर बिन आस नहीं माने, अगले दिन जाकर फिर नजाशी के दरबार में कहा कि मैं आपसे एक बात कहने के लिए आया हूँ, इन लोगों से ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में पूछिए कि इनका उनके बारे में क्या नज़रिया है। ये कहते हैं कि ईसा अल्लाह का बंदा है, और वो क्या कहना चाहता था? उसका कहना यह था कि ईसाइयों का अमूमी तौर पर यह अकीदा है कि ईसा अल्लाह के बेटे हैं, और ये लोग कहते हैं कि वो अल्लाह के बंदे हैं। तो जाहिर है कि जब मैं ये फितना खड़ा करूंगा तो निकाल दिए जाएंगे। नजाशी ने फिर मुसलमानों को बुलाया और सवाल किया कि ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में तुम क्या कहते हो? तो हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब रदियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, नकुलु फीहिल लदी जा बिही नबीयुना हुवा अब्दुल्लाह व रसूलुह व रूहुहु व कलिमतुहु अल्काहा इला मरियमा अल अज़राइल बतूल। बहुत शानदार जुमले हैं। फरमाते हैं, हम उनके बारे में वही कुछ कहते हैं जो हमारे नबी लेकर आए हैं, जो हमारे नबी ने हमें बताया है, जो हमारे नबी की तालीम है, वो अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं।
उसकी तरफ से रूह और उसका कलेमा है जिसे अल्लाह ताला ने पाक दामन कुमारी मरियम की तरफ इल्का किया था। ये जवाब हजरत जाफर ने दिया। नजाशी ने ज़मीन से एक तिनका उठाया छोटा सा और उसने कहा कि ये तिनका तुम देख रहे हो, जो कुछ इन लोगों ने कहा है इस तिनके के बराबर भी फ़र्क नहीं है सच्चाई और हकीकत में। ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल थे। उसने ताईद की और तिनके की को उठाकर कहा कि इतना भी फ़र्क नहीं है मेरे और इनके अकीदे में ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में। उसके बाद इन लोगों को जलील करके वहाँ से निकाला गया। और मुअर्रखीन ने लिखा है, सीरत निगारों ने लिखा है कि मक्के मुकर्रमा पहुँचने के बाद अमर बिन आस मुद्दतों अपने घर से नहीं निकले कि क्या जवाब देंगे कौम को, क्या बताएंगे लोगों को। तो ये वाकया जो हबशा का है बहुत अजीम वाकया है। हबशा की हिजरत और उसके नतीजे में फिर इस्लाम की दावत का फैलना और इस्लाम का मक्के से बाहर निकलना, ये इसके नताइज में शामिल है। और उसी के साथ मुसलमानों ने किस तरह के हालात का मुकाबला किया, किस तरह के हालात को फेस किया और किस तरह तकलीफ़ें उठाईं और उन तकलीफ़ों को बर्दाश्त करने के साथ साथ इस्लाम की दावत के काम से पीछे नहीं हटे। हमारे लिए क्या नसीहत है इसमें? हमारे लिए नसीहत ये है कि तंग से तंग हालात में भी, परेशान कुन हालात में भी हमें मायूस नहीं होना, हमें अपने आप को परेशान नहीं करना, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात पर पूरा भरोसा, मुकम्मल तवक्कुल रखना है और सब्र और तकवा को इख्तियार करना है। हालात आते हैं और जाते हैं। हम अगर अपनी तारीख को पढ़ें और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हालात को देखें तो इतने सख्त तरीन हालात आज नहीं हैं। आज उतने सख्त हालात नहीं हैं जितने सख्त हालात से वो लोग गुजरे हैं और बर्दाश्त किया है, सब्र किया है, तक्वा इख्तियार किया है। और सबसे अहम बात यह है कि इस्लाम से पलटे नहीं, तकलीफ़ें उठाते रहे, मार खाते रहे, औलादों को कत्ल करवाते रहे, माँ और बाप औलाद के सामने कत्ल किए गए, ये सारी चीज़ें हुईं लेकिन इस्लाम से उनको हिला नहीं सका कोई, बड़े से बड़ा जुल्म भी इस्लाम से नहीं हिला सका। तो मेरे भाइयों, इस्लाम ही वो पनाहगाह है कि जिसमें हमें पनाह मिल सकती है और अमन अमान हासिल हो सकता है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में साफ तौर पर इस बात को ज़िक्र किया है कि जो लोग ईमान लाए, लम यलबिसू ईमानहुम बिज़ुल्म उलाइक लहुमुल अमनु वहुम मुहतदून, कि जो लोग ईमान ले आए और उन्होंने अपने ईमान में जुल्म को शामिल नहीं किया, जुल्म से मुराद यहाँ शिर्क है, अपने ईमान में शिर्क नहीं मिलाया, तो यही लोग हैं जो अमन अमान में रहेंगे और हिदायत याफ्ता होंगे। तो अगर हम अमन अमान में रहना चाहते हैं तो अल्लाह की तौहीद के अकीदे पर मजबूती से कायम हो जाएं। अगर अमन अमान चाहते हैं तो शिर्क से बचें, हर तरह के शिर्क से, छोटा हो या बड़ा, तौबा करें शिर्क से और उससे परहेज़ करें। अल्लाह की तौहीद के अकीदे को मजबूती के साथ थामें, उसके तकाज़ों को पूरा करें तो उलाइक लहुमुल अमनु वहुम मुहतदून। अल्लाह ने फरमाया यही हैं वो लोग जो अमन अमान में रहेंगे और हिदायत पर रहेंगे। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, अल्लाह ने फरमाया कि दिलों का सुकून, दिलों की राहत तो अल्लाह के ज़िक्र में है। अल्लाह का ज़िक्र करें, अल्लाह को याद करें, सुबह शाम के अज़कार पढ़ें, मसनून दुआओं का अहतमाम करें और अल्लाह की किताब की तिलावत करें तो इस दिल में सुकून हासिल होगा, यकीनन सुकून हासिल होगा, इसके अलावा किसी और चीज़ से सुकून हासिल नहीं होगा। लेकिन मेरे भाइयों, अफसोस की बात यह है कि आज भी हम अपने आप को सुधारने के लिए तैयार नहीं, अपनी इस्लाह करने के लिए तैयार नहीं, और अल्लाह की तरफ जिस तरह हमें रुजू होना चाहिए रुजू होने के लिए तैयार नहीं। अल्लाह से इसकी तौफीक मांगे, अल्लाह हम सबको तौफीक दे कि हम उसकी तरफ रुजू हों,
उसके दीन की तरफ रुजू हों, उसकी किताब की तरफ रुजू हों और उसके नबी की सुन्नत की तरफ रुजू हों। अल्लाह हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। अकूल कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहु काना गफ्फारा।